हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल दोस्तों ट्रैक्टर सेंटर में। तो फ्रेंड्स, ये स्वराज गियरबॉक्स फिटिंग पार्ट 2 है। अगर आपने पार्ट 1 नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, आप इसे खोलने का तरीका देख सकते हैं वहाँ से। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।